मोदी ने रेल को तबाह कर दिया। कभी देश की लाइफलाइन कही जाने वाली रेल में आज पैर रखने की जगह नहीं, लोग भेड़ बकरियों की तरह सफर करने को मजबूर हैं। मोदी ने सपना बुलेट ट्रेन का दिखाया, लेकिन रेलगाड़ी को बैलगाड़ी बना दिया। लोग परेशान हैं, तबाह हैं, लेकिन मोदी को उनकी फिक्र नहीं। वो मौज से अपने जहाज में घूम रहे हैं। जनता तबाह है,